السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم صدق الله العظيم हर तरह की तारीफ़ और हमद व सना अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर के लायक है, जिसका कोई शरीक नहीं, जिसका कोई साझी और हमसर नहीं, जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। बेशुमार दुरूद व सलाम नाजिल हों अल्लाह के आखिरी पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके तमाम सहाबा और अहले बैत पर। मोहतरम हजरात, माहे रबीउल अव्वल हम पर साया फिगन है और बेशक इस महीने में सबसे महबूब और सबसे पसंदीदा ज़िक्र अगर हो सकता है तो वो हमारे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र है। इस महीने में सबसे अफजल तज़किरा अगर किसी का हो सकता है तो वो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा है। लिहाजा इसी सुन्नत को जारी रखते हुए आज भी हम इंशाअल्लाह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा हयात तय्यबा के एक वरक़ का इंशाअल्लाह तस्किरा करेंगे। इससे पहले भी बात आई कि इस महीने में जो बड़े वाक़ियात हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के, आपकी विलादत के बाद, तो एक अहम तरीन वाक़या है हिजरत। हिजरत का नाम आते ही हमारे जहन में ये बात आती है, मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा की जानिब हिजरत। बेशक ये हिजरत है, लेकिन हमें ये भी मालूम है कि इससे पहले भी सहाबा ने एक हिजरत की थी जिसे हिजरत हबशा कहा जाता है। हबशा की जानिब हिजरत, जो हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रदी अल्लाह ताला अन और हज़रत जाफ़र तैयार रदी अल्लाह ताला अन की क़यादत में एक वफ़द सहाबा किराम का गया था हबशा की जानिब। आइए आज इस हिजरत उला का ज़िक्र करते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह जो दूसरी बड़ी हिजरत हुई थी उसका तस्किरा होगा, फिर सीरत के और अबवाब का इंशाअल्लाह तस्किरा होगा। हिजरत के असल माने आते हैं छोड़ देना, तर्क कर देना। हिजरत को हिजरत इसलिए कहा जाता है
کہ ہجرت کرنے والے مہاجرین اپنا سب کچھ چھوڑ کر نکل جاتے ہیں، اپنا وطن چھوڑ دیتے ہیں، اپنا مال و متاع چھوڑ دیتے ہیں، اپنے آباء و اجداد کا وہ گھر وہ دیار چھوڑ دیتے ہیں، اپنی خونی رشتہ داریاں چھوڑ دیتے ہیں، الغرض سب ساری وابستگیاں اور سارے تعلقات چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوسرے وطن اور دوسرے شہر کی طرف چلے جاتے ہیں، اور ایسا چھوڑ دینا کہ واپس آنے کی پھر بظاہر کوئی امید نہیں ہوتی۔ یہ زندگی کی قربانیوں میں سے ایک بہت بڑی قربانی ہوتی ہے۔ ایک ہوتا ہے آدمی کا کہیں جانا، سال دو سال دس سال کے لیے ہی صحیح، لیکن واپس آنے کی امید ہوتی ہے، اور ہجرت کے اندر کوئی امید نہیں ہوتی واپس آنے کی۔ اور یہ ہجرت ہوتی ہے نہ مال و متاع کے غرض سے، نہ کوئی ذاتی مفاد کے غرض سے، بس صرف حق کی بنیاد پہ ہجرت کی جاتی ہے کہ حق پر قائم رہنا ہے تو یہ سب کچھ چھوڑنا ہے، اور اگر حق سے دستبردار ہو جائیں تو کوئی چیز چھوڑنے کی ضرورت نہیں، وطن بھی آپ کا، گھر بھی آپ کا، کوئی آپ کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنے گا، بس صرف حق سے دستبرداری اختیار کر لیجئے۔ لیکن اگر حق پر قائم رہنا ہے تو اتنی بڑی قربانی دینی ہوگی۔ تو یہ زندگی کی قربانیوں میں سب سے بڑی قربانی کہی جائے تو غلط نہیں ہے کہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر ایک پردیس میں، ایک پرائے جگہ میں چلے جانا، اور وہاں نہ کوئی اقربا ہیں، نہ کوئی خونی رشتہ داری ہے، نہ وہاں کوئی آبا و اجداد کی نشانیاں ہیں، کچھ نہیں ہے، وہاں غیروں کے درمیان رہ کر زندگی گزارنا، یہ ایک بہت بڑی قربانی ہوتی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ قربانی ہر نبی اور ہر رسول سے لی ہے۔ جتنے رسول حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس دنیا میں تشریف لائے، ہر رسول نے، ہر نبی نے ہجرت کی ہے، یہ قربانی ہر ایک سے اللہ تعالی نے لی ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے دو مرتبہ اللہ نے یہ قربانی لی، ایک مرتبہ حبشہ کی جانب اور دوسری مرتبہ سرزمین مدینۃ المنورہ کی جانب۔ اور کوئی آدمی اپنا وطن اور اپنی جائے پیدائش خوشی خوشی نہیں چھوڑتا، ماحول بنایا جاتا ہے، اتنا تنگ کر دیا جاتا ہے، اتنا ستایا جاتا ہے، اور زمینی دائرہ اتنا محدود کر دیا جاتا ہے کہ عاجز آ کر وہ بندہ یہ فیصلہ لینے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ اب مجھے یہاں سے کہیں اور چلے جانا چاہیے۔ ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آخر وہ کتنا تنگ آ چکا ہوتا ہے لوگوں کی تکلیفوں سے، لوگوں کی ایزا سے، کہ وہ دوسری جگہ چلے جانا اپنے لیے بہتر سمجھتا ہے، لیکن اپنے ماں باپ اور اپنے باپ دادا کی سرزمین پر رہنا اپنے لیے بہتر نہیں سمجھتا۔ اس سے ہم تصور کر سکتے ہیں کہ وہ کیا ماحول بنایا جاتا ہے جب جا کے کوئی قوم، کوئی شخص حق کے لیے ہجرت کرتا ہے۔ یہ لفظ بولنا بہت آسان ہے، ہجرت، لیکن ہم صحابہ کی تاریخ پڑھیں تو صحابہ ہجرت کو اپنی قربانیوں میں سب سے بڑی قربانی کے طور پہ دیکھا کرتے تھے۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندگی کے ہر موڑ پہ ہجرت کو یاد کیا تھا کہ یہ کوئی معمولی قربانی نہیں تھی جو ہم لوگوں نے دی تھی۔ اور جب موقع پڑا تھا اسلامی کیلنڈر کو کوئی نام دینے کا، اسلامی جنتری کا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی فرمایا تھا، اس کا نام ہجری رہے گا اور یہ ہجرت کی طرف منسوب رہے گا۔ اس لیے ہم لوگ اپنے محسنوں کی اور اپنے ان بڑے اکابرین کی ان قربانی کو ضرور یاد رکھیں کم سے کم اس مہینے میں۔ تو پہلی ہجرت جو ہوئی تھی سرزمین حبشہ کی جانب، 13 سال گزارے ہیں صحابہ نے مکہ المکرمہ کے اندر اسلام کے آنے کے بعد۔ یہ پورا 13 سالہ جو زندگی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے صحابہ کرام کی، ہم سیرت کی کتابیں اٹھا کے پڑھیں، کوئی دن ایسا نہیں گزرا ہوگا کہ جس دن کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچائی ہو کفار نے۔
اور تکلیفیں بھی کبھی کبھی اس حد تک ہو جاتی کہ لکھنے والا یہ لکھتا ہے کہ چونکہ ابھی موت کا وقت مقرر نہیں تھا اسی لیے موت نہیں آئی، ورنہ موت تک پہنچانے کی پوری کوشش کی تھی کفار نے اور دشمنوں نے، اتنا تخت جو ہے تکلیفیں دیتے تھے اور عذاب دیتے تھے مسلمانوں کو، ایسی تکلیفیں کہ 13 دن رہنا مشکل ہو جائے، لیکن 13 سال گزارے ہیں صحابہ نے۔ جب پانی سر سے اونچا ہوا، تکلیف اپنی انتہا کو پہنچی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تجویز رکھی صحابہ کے سامنے کہ ایک ہجرت ہو جائے سرزمین حبشہ کی طرف۔ حبشہ کا جو بادشاہ تھا نجاشی، جو عیسائی مذہب کا تھا اور پورے ملک میں عیسائی مذہب رائج تھا، تو کفار کے مقابلے میں عیسائی شاید کچھ نرم ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ہجرت ہوگی سرزمین حبشہ کی جانب، جو اس طرف ہجرت کرنا چاہتے ہیں وہ تیاری کریں۔ چنانچہ تقریباً 86 مرد اور 16 عورتیں، 102 مرد و خواتین کا یہ قافلہ تیار ہوا، جس میں 2 بڑے صحابہ تھے، ایک حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اور دوسرے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ قافلہ تیار ہوا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قافلے کو رخصت کیا، اور چونکہ یہ سفر سمندر کی راستے سے تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ساحل سمندر تک تشریف لائے اس قافلے کو رخصت کرنے اور الوداع کرنے کے لیے، جس میں آپ کی صاحبزادی اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قافلے کو خوب دعائیں دیں اور دعاؤں کے ساتھ بادیدہ نم اس قافلے کو رخصت کیا۔ یہ قافلہ سمندر کے راستے حبشہ کی جانب روانہ ہو گیا، اور ادھر کفار مکہ کو اطلاع ہوئی کہ ایک وفد اور ایک جماعت مسلمانوں کی ہجرت کر گئی۔ بہت تیزی کے ساتھ وہ اپنی سواریوں کو دوڑاتے ہوئے ساحل پہ پہنچے، لیکن ان کے پہنچنے سے پہلے الحمدللہ یہ قافلہ روانہ ہو چکا تھا۔ یہ قافلہ پہنچا ہے حبشہ کی سرزمین، اور وہاں بڑے امن و امان کے ساتھ رہنے لگے، اور بہت آزادانہ طور پہ اسلام پر وہاں پر یہ لوگ عمل کرنے لگے۔ عیسائی حکومت کی طرف سے کوئی ظلم نہ تھا، کوئی رکاوٹ نہ تھی، لیکن تکلیف ہو رہی تھی تو مکے کے کفار کو، دشمنان کو، کہ یہ لوگ بہت آزادانہ طور پہ وہاں اسلام پر عمل کر رہے ہیں، کہیں اسلام وہیں سے پھیلنا نہ شروع ہو جائے اور اسلام ایک بڑا مضبوط مذہب نہ بن جائے، اور کہیں یہ ہم پر غالب نہ آ جائے، اور یہ دن دیکھنا وہ گوارا نہیں کر سکتے تھے۔ لہذا بڑی تیزی کے ساتھ انہوں نے مہم چلائی اس کے خلاف، اور تمام کفار مکہ نے مل کر متحدہ طور پہ 2 نوجوان کو منتخب کیا، ایک عمر بن عاص جنہوں نے بعد میں اسلام قبول کر لیا، اور دوسرے عامر ابن ربیعہ۔ یہ 2 نوجوان کو تیار کیا۔ یہ 2 نوجوانوں کو بات کرنے کا بڑا سلیقہ تھا، بڑے بڑے بادشاہوں سے ان کی ملاقاتیں تھیں، اس لیے ان کو منتخب کیا اور ان سے کہا کہ جاؤ اور جا کر جتنا تم نفرت بھر سکتے ہو مسلمانوں کے خلاف، بادشاہ جو حبشہ کا بادشاہ ہے نجاشی، اس کے دل میں اتنا تم نفرت بھرو، اور اتنی نفرت پھیلا دو کہ وہ لوگ مسلمانوں کو وہاں سے باہر ڈھکیلنے پہ مجبور ہو جائیں، اور اس کے لیے بطور رشوت کے تم یہاں سے جو لے جانا چاہتے ہو لے جا سکتے ہو۔ چنانچہ یہ 2 نوجوان بڑے قیمتی تحائف اور اس زمانے کے درہم و دنانیر اور بہت ساری دنیا کا مال و متاع لے کر نکلے رشوت کے طور پہ، اور یہ پہنچے حبشہ کی سرزمین۔ وہاں جا کر ان دونوں نے سب سے پہلے جو بادشاہ نجاشی کے درباری تھے ان درباریوں سے ملاقات کی، اور تھوڑے تھوڑے تحائف ان کو بھی پیش کیے، اور ان کے سامنے صرف اتنی بات رکھی کہ ہمیں کسی طریقے سے دربار تک پہنچا دو، ہمیں کچھ باتیں کرنی ہے بادشاہ نجاشی سے۔ چنانچہ وہ رشوتوں کے دباؤ میں آئے اور انہوں نے کہا کہ کل تمہیں دربار تک پہنچا دیا جائے گا۔ ان 2 نوجوانوں نے ایک بات یہ بھی رکھی کہ بس آپ درباریوں کا اتنا کام ہے کہ ہم جب بات کہہ کر خاموش ہو جائیں تم لوگ ہماری تائید کرنا،
कि ये नौजवान सही कह रहे हैं, ये जो कह रहे हैं ऐ बादशाह सलामत वही काम किया जाए, बस इतना ही करना, हमारी ताईद करना, इसके अलावा हम तुमसे कुछ नहीं चाहते। चुनांचे उन लोगों ने इस पर रजामंदी का इजहार किया। दूसरे दिन दरबार में पेश किए गए ये दो नौजवान। ये दोनों नौजवानों ने बादशाह नज्जाशी से बात की और जितना वरगला सकते थे मुसलमानों के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ खूब वरगलाया, खूब जहर भरा उसके दिल के अंदर इस्लाम के बारे में और मुसलमानों के बारे में कि इस्लाम ने आकर अलाहदगियाँ कर दी, जुदाइयाँ कर दी, आपस में इख्तलाफात करा दिए, लड़ाइयाँ हो गई, मक्के में जंग हो गई, न जाने क्या क्या। आखिर में उन्होंने ये बात रखी कि हम आए हैं उन लोगों को लेने के लिए, आप इजाज़त दीजिए हम उन्हें वापस मक्का की सरजमीन लेकर जाएं। बादशाह नज्जाशी ने सारी बात सुनी और सुनने के बाद दरबारियों से पूछा तो सारे दरबारी ने एक आवाज़ कहा कि जो कह रहे हैं नौजवान बिल्कुल सही है, ऐसे फितना परवर लोगों को हमारे मुल्क में नहीं रहना चाहिए, इन्हें निकाल कर बाहर कर दिया जाए। बादशाह नज्जाशी जिसकी बसीरत की तारीफ़ की है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और बाद में इस नज्जाशी ने इस्लाम भी कबूल किया, लेकिन उस वक्त अभी मुसलमान नहीं था, ईसाई मज़हब का मानने वाला था, उसने कहा कि जब तक मैं मुसलमानों की भी बात न सुन लूँ तब तक मैं कोई फ़ैसला नहीं करूँगा। ये बिल्कुल इस्लामी हुक्म है। सूरह सअद के अंदर अल्लाह ने इशारतन इसका हुक्म दिया है कुरान में कि चाहे वो कोई भी हो, वक्त का काजी हो, जज हो, जो भी हो, जब तक दोनों तरफ की बात न सुने कोई फैसला न करे, न फैसला करने का हक है, क्योंकि एक तरफ की बात सुनकर आदमी का रुझान एक तरफ हो जाता है, वो गलत फैसले कर देता है। दोनों तरफ की बात सुनने के बाद सही हकीकत सामने आती है। बादशाह नज्जाशी ने कहा कि मुसलमानों को भी दरबार में इसी तरह पेश किया जाए, मैं उनसे कुछ सवालात करूंगा, उनकी भी बातें सुनूंगा। चुनांचे ये बात तय हुई कि कल मुसलमान दरबार में पेश किए जाएंगे, और आज ही मुसलमानों के पास कासिद पहुंच गया बादशाह का कि आपको कल दरबार में तलब किया गया है, कुछ सवालात होंगे जिसके जवाब देना है आपको। मुसलमानों में एक तरह की बेचैनी फैली कि आखिर क्या बात है, लेकिन हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत जाफर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तसल्ली दी कि ऐसी कोई घबराने की बात नहीं, जो भी होगा हम वही कहेंगे जो हक है, जो हमें बताया है अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वही बातें हम वहाँ दरबार में कहेंगे। अगर हमें यहाँ रहना अल्लाह को मंजूर होगा रहेंगे, नहीं तो जो अल्लाह को मंजूर होगा वो फ़ैसला हमें कबूल है। चुनांचे हजरत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कल दरबार में हम सब की तरफ से बात करेंगे हजरत जाफर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बाकी सब खामोश रहेंगे। ये भी एक अदब है, जब सारे लोगों की हाजिरी हो किसी के पास, हर कोई बोले जा रहा है, इससे बात बनती नहीं उलझती है। किसी एक को जिम्मेदारी दे दो कि वो सही तर्जुमानी करे, ये अदब है बात करने का और ये तरीक़ा है अपनी बात रखने का। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया सब की तरफ से हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला अन बोलेंगे। चुनांचे दरबार में हाजिरी हुई। दरबार में जाने का अदब यह था कि सबसे पहले सजदा किया जाए बादशाह के सामने। ये लोग सीधे खड़े रहे जाकर, दरबारियों ने यही मौका मुनासिब समझा बादशाह को वरगलाने का। उन्होंने कहा बादशाह सलामत, आपने देखा वो बादशाह, वो लोग दरबार में हाजिर हुए लेकिन आपके सामने सर को नहीं झुकाया। बादशाह ने पूछा ऐसा क्यों किया? हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला ने फरमाया हम सिर्फ एक अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं और किसी के सामने नहीं, यही हमें हुक्म दिया गया है अल्लाह की तरफ से। बादशाह खामोश हो गया बिल्कुल। उसके बाद बादशाह ने कहा कि तुम्हारे खिलाफ ये शिकायतें हैं। हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला ने एक जज्बाती तकरीर की जो सीरत की किताबों में लिखा हुआ है, और उस पूरी तकरीर में दो बातें कहीं। एक बात यह कि ईमान के लाने से पहले और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले हम क्या थे और आमद के बाद हम क्या हो गए। आमद से पहले जो हालत थी वो सारी हालत उन्होंने बताई कि हम मुर्दार खाते थे, हलाल और हराम की तमीज़ नहीं थी, जुल्म हर कोई करता था, ताकतवर कमज़ोर को दबाता था, और महरम ना महरम रिश्तेदारियों का कोई
फ़र्क नहीं था, न जाने पेशानियाँ कहाँ कहाँ झुकती थी, न खुदा मालूम न खुदा तक पहुँचने के रास्ते मालूम, बस ज़िंदगी यूँ ही गुजर रही थी जानवरों की तरह। यानी जितनी ख़राबियाँ थी मुआशरे की दौर जाहिलियत की, सब उन्होंने गिना के रख दी। और उसके बाद फरमाया कि फिर अल्लाह का एहसान हुआ, अल्लाह ने हमारे दरमियान एक प्यारे नबी को भेजा अलैहिस्सलाम, कि फिर उन्होंने हमें इंसान बनाया, उन्होंने हमें हमारी औकात बताई, हमारा मकाम बताया, उन्होंने हमें जीना सिखाया, हमें मरना बताया, मरने के बाद के जो हालात हैं उससे आगाह किया, अल्लाह के सामने खड़े होकर जवाबदेह होना है उससे खबरदार किया, और सारे हलाल और हराम में फ़र्क बताए, महरम ना महरम के दरमियान तमीज़ बताई, सारी चीज़ें बताईं, और हम इतना हक को पहचान गए। हजरत जाफर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमा रहे हैं कि हमने हक को इतना मजबूती से पहचान लिया और थाम लिया कि अब जान चली जाए परवाह नहीं है, मगर हक से एक कदम पीछे हटने वाले नहीं है। उन्होंने कहा कि हम एक ऐसे रास्ते पर चले हैं हमारे नबी के कहने की वजह से कि अब इस रास्ते के अलावा जितने रास्ते हैं खुली आंखों से हमें गुमराही के रास्ते नजर आ रहे हैं, सिर्फ यही एक रास्ता हक का रास्ता है, जान चली जाए परवाह नहीं है, इस रास्ते से एक कदम हम दाएं या बाएं मुड़ने वाले नहीं है। एक ऐसी मजबूती, एक ऐसी दिल से वलवला अंगेज तकरीर थी हजरत जाफर रदी अल्लाह तआला अन्हु की, दरबार में सन्नाटा छा गया। बादशाह नज्जाशी ने आखिर में फैसला सुनाया, आप लोग जिस अमन व अमान से यहाँ रह रहे थे उसी तरह रहिए, यह इलाका आपका, यह मुल्क आपका, न इबादतों में कोई रुकावट न रहने में कोई रुकावट। और इन दो नौजवानों से नज्जाशी ने कहा जैसा आए थे वापस मक्के चले जाओ। दरबार बर्खास्त हो गया, दरबार के बाहर आए दरबारी, इन दो नौजवानों ने मक्के से आए हुए उन दरबारियों से कहा एक मौका कल और दो बादशाह के दरबार में, उसके बाद हम तुमसे कोई और मौका नहीं मांगेंगे, बस एक पेशी और करा दो। चुनांचे तीसरे दिन फिर एक मरतबा पेश किए गए ये दोनों नौजवान बादशाह नज्जाशी के सामने। नज्जाशी ने कहा अब कौन सी बात रह गई थी कहने के लिए। उन दो नौजवानों ने बड़ी अय्यारी से और चालबाजी से कहा कि अब बात आपकी है हमारी नहीं है, अब मसला आपका है, हमारा काम है पहुंचा देना, आप बेहतर समझें आपके लिए क्या बेहतर है, हम बात पहुंचाकर चले जाने के लिए आए हैं बस। नज्जाशी ने कहा बताओ इतनी हमदर्दी इतनी खैरखाई हमारी कौन सी बात है। उन दोनों ने कहा कि आप जिस मजहब को मानने वाले हैं ईसाई मजहब, ये लोग उसको भी कुफ्र कहते हैं। ये तो बड़ी अजीब बात थी, जब आदमी के अपने अकीदे की बात आ जाए तो खून गर्म हो जाता है। उन लोगों ने कहा आप जिस ईसा मसीह को खुदा का बेटा कहते हैं वो खुदा के बंदे कहते हैं, वो खुदा का बेटा कहने को राजी नहीं है, ये बात अब आपके मजहब से टकरा रही है, ये लोग आपके मुल्क में रहेंगे, आपके इलाके में रहेंगे, आप ही को काफिर कहेंगे, आपके मानने वालों के अकीदे को कुफ्र कहेंगे, ये कैसे आप बर्दाश्त करेंगे, लिहाजा हमारा काम था आप तक बात पहुँचा देना कि आप अपने मुल्क को बचाना चाहते हैं या बर्बाद करना चाहते हैं। कहा जाए तो गलत नहीं होगा, यही तरीका बहुत सारे इस मुल्क में भी लोग मचाए हुए हैं मुसलमानों के खिलाफ खामखा का, कि ये काफिर कहते हैं आपको, आपके अकीदे को कुफ्र कहते हैं, वो सारी चीज़ें अपनी जगह, लेकिन मुसलमान हर एक का एहतराम करता है। वो कुफ्र इसलिए कह रहा है, काफिर इसलिए कह रहा है मुसलमान, के काफिर अपना मुसलमान अपने दिल से ये बात नहीं बल्कि अल्लाह के फैसले का इकरार कर रहा है, वो अल्लाह का फैसला है। जो काफिर हैं वो अल्लाह को नहीं मानने वाले, वो जहन्नम में जाएंगे, वो अल्लाह का फैसला है, ये मुसलमान का कोई इख्तियार नहीं है, वो अल्लाह के फैसले को वो अपने अकीदे के तौर पर जमाए हुए है, बाकी किसी काफिर से कोई बगावत नहीं, किसी के अकीदे के खिलाफ कोई इश्तियाल अंगेजी नहीं। तो ये काम इस मुल्क में भी बहुत सारे लोग आज भी कर रहे हैं और करते आए हैं, जो काम ये दो नौजवानों ने हबशा के अंदर किया उस नज्जाशी बादशाह के दरबार में। नज्जाशी बादशाह ने कहा कि ऐसी बात है फिर एक मरतबा पेश किया जाए मुसलमानों को। चुनांचे उसी वक्त मुसलमानों को तलब किया गया, और उस वक्त जब आए हैं सारे मुसलमान और हजरत जाफर तैयार रदी अल्लाह तआला अन्हु के सामने ये बात रखी है बादशाह नज्जाशी ने कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तुम्हारे ये अकीदे हैं, तो हजरत जाफर तैयार रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी तरफ से कुछ नहीं कहा, सिर्फ सूरह मरियम की तिलावत शुरू कर दी।
पारे सोलह में सूरह मरियम, जिसमें अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश और पैदाइश के बाद के वाक़यात और किस तरह बग़ैर वालिद के अल्लाह ने उनको अपने लफ्ज़ कुन से पैदा किया और पैदा होने के बाद उस उम्र में वो अपनी ज़बान से बोले और बोले तो उन्होंने क्या कहा, इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बेटा, अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह का बेटा नहीं हूँ। ये सारी बातें सूरह मरियम में तफसील से मज़कूर हैं। ये सूरह मरियम की जो तिलावत की हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, वो क्या सोज था उनकी आवाज़ में, क्या दर्द थी उनकी तिलावत में, कि अब सिर्फ बादशाह नज्जाशी की बात नहीं, सारे के सारे दरबारियों के आंखों में आंसू थे। ये एक असर था कुरान के की तिलावत का, कुरान की आयतों की एक बरकत थी, एक तासीर थी। उसके बाद जाफर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तिलावत ख़त्म हुई और बादशाह नज्जाशी ने ज़मीन से एक छोटा सा कंकर उठाया और उठाकर कहा कि तुमने जो कुछ पढ़ा है उसमें इतना भी गलत नहीं है, बिल्कुल सही कहा है तुमने। अब उसके बाद बादशाह नज्जाशी ये मक्के से आए हुए दो नौजवानों पर इतना बरहम हुआ, इतना बरहम कि उसने कहा कि जहाँ तक मेरी हुकूमत है आइंदा कभी तुम्हारा चेहरा नज़र ना आए, यहाँ से हमेशा के लिए दफ़ा हो जाओ और निकल जाओ। और मुकम्मल तौर पे मुसलमानों को इजाज़त दी उस मुल्क में अमन व अमान के साथ रहने के लिए। लिहाजा आज भी कितनी भी इश्तेआल अंगेजी हो, उसके जवाब में इश्तेआल अंगेजी की कोई ज़रूरत नहीं है। कुरान खुली हुई किताब है बिल्कुल अल्लाह की। दावत दें हम कि आओ कुरान पढ़ो, जिस जबान में तुमसे हो सके पढ़ो, हम नहीं पढ़ाएंगे तुम खुद पढ़ो, हम पढ़ाएंगे तो तुम कहोगे कि अपनी तरफ से न जाने क्या हमारे दिमाग में डाल रहा है। तुम खुद पढ़ो, एक मर्तबा नहीं 10 मर्तबा पढ़ो, जहां से मन चाहे तुम्हारा वहां से पढ़ो और बराबर पढ़ो, मुसलसल पढ़ो। एक दिन तुम्हारा दिल अंदर से कहेगा कि नहीं, ये इश्तेआल अंगेजी वाला मजहब नहीं है, ये मजहब वो नहीं है जो अब तक हम समझते आ रहे हैं, ये मजहब सरापा इंसानियत वाला, अमन व अमान वाला, मुसावात वाला, हमदर्दी और हमगुसारी वाला मजहब है अल्हम्दुलिल्लाह। बस शर्त यह है कि कुरान को पढ़ें, कुरान के करीब आए लोग। उसके बाद बादशाह नज्जाशी के दिल में एक मोहब्बत सी बैठ गई थी इस्लाम की और एक वक्त आया कि अल्हम्दुलिल्लाह उसे इस्लाम की तौफीक मिली, वो इस्लाम लाया, ईमान कबूल किया और ईमान की हालत में उसका इंतकाल हुआ। ये पूरा वाकया है पहली हिजरत का। फिर उसके बाद जब दूसरी हिजरत हुई मदीनतुल मुनव्वरा की जानिब, तो इस पूरे काफिले ने हबशा से मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत फरमाई और सारे मुसलमान मिलकर मदीनतुल मुनव्वरा में रहने लगे। इस पूरी हिजरत हबशा के बहुत सारे सबक हैं, उसमें जो इस वक्त हमारे सीखने का सबसे बड़ा सबक है वो ये है कि हजरत जाफर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस बादशाह के दरबार में सिर्फ अपनी तब्दीली का जिक्र फरमाया कि हम क्या थे और क्या हो गए, इस इस्लाम ने हमको कितना बदला, आखिरी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद से हमारे अंदर क्या तब्दीली आई। सिर्फ तब्दीली का जबान से उन्होंने इजहार किया और दरबारियों के दिल बदल गए, उनके आंखों से आंसू रवा हो गए, बादशाह नज्जाशी का दिल पिघल के नर्म हो गया, यहां तक कि आगे चल के उसने इस्लाम कबूल कर लिया। यही असल चीज है और यही असल जिम्मेदारी है। कम से कम हम पूरी जिंदगी न सही, इस महीने में हम ये बताते दूसरों को काश कि हम क्या थे और क्या हुए। नबी की आमद से पहले दुनिया क्या थी, नबी की आमद के बाद दुनिया क्या हुई, नबी की आमद से पहले कैसा अंधेरा था जी हालत का और नबी की आमद के बाद कैसा इल्मी इनकलाब बरपा हुआ। नबी की आमद से पहले औरत कितनी मसलूम थी, नबी की आमद के बाद औरत को कितनी आज़ादी और कितना हक मिला। नबी की आमद से पहले हमदर्दी गमगुसारी इस अल्फाज को कोई जानते भी नहीं थे, लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अमली तौर पर करके बताया, दिखाया कि यह होती है हमदर्दी, यह होती है हमगुसारी। काश हम इसका कुछ इस तरह की जिम्मेदारी अदा करते। यह हम सब की जिम्मेदारी है कि अपने कौल से, अपने कलम से, अपने अमल से, अपने किरदार से बताएं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात क्या थीं, आपके अहकामात क्या थे, आपके बरपा किए हुए इनकलाबात क्या थे। यही असल करने का काम और यही असल जिम्मेदारी है। अभी भी वक्त है हमारे पास कि हम इस पहलू पर गौर करें और इस तरह की जिम्मेदारी अदा करने
کرنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو پیارے نبی علیہ الصلات والسلام کی آمد با سعادت پر جو ذمہ داری ادا کرنی ہے وہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہر طرح کے شرور اور فتن سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.